स्वागत है। दिल्ली में एक बार फिर से अवैध निर्माण को लेकर बड़ी कार्रवाई हुई है। लक्ष्मी नगर में नगर निगम ने तमाम विरोधों के बावजूद सैकड़ों दुकानों के अवैध निर्माण तोड़ दिए। पहली दुकान पर चला बुलडोजर, फिर दूसरी दुकान को किया जमींदोज, कहीं दीवार ढाई गई तो कहीं अवैध निर्माण को गिराया गया। तस्वीरें राजधानी दिल्ली के लक्ष्मी नगर इलाके की। एक बार फिर से अवैध निर्माण पर नगर निगम की मशीनें चली। एक तो नहीं बल्कि सैकड़ों दुकानों को तोड़ दिया गया। सामने रोजी रोटी का जरिया टूट रहा था और बेबस आंखों से दुकानदार उसे देख रहे थे। कई दुकानों की दीवारें तोड़ डाली गई। ये वो निर्माण था जो दुकान के बाहर बनाया गया था। सड़क के दायरे में 3 से 4 फीट तक जितने भी अवैध निर्माण थे सबको ढा दिया गया। शुक्रवार को जब नगर निगम की जेसीबी मशीनें लक्ष्मी नगर के मंगल बाजार में पहुंची तो सैकड़ों की संख्या में दुकानदार दुकान बंद करके बाहर सड़क पर आ गए। फिर उनकी आंखों के सामने ही उनकी दुकानों को तोड़ा जाने लगा। दरअसल नगर निगम की एक कार्रवाई अवैध निर्माण को लेकर की गई। लक्ष्मी नगर में कई दुकानों में अवैध निर्माण किया गया, जिसकी शिकायत मिलने के बाद निगम के अधिकारी जेसीबी मशीनें लेकर पहुंचे और डिमोलेशन करना शुरू कर दिया। इस बीच नगर निगम के अधिकारियों पर मीडिया कर्मियों से बदसलूकी करने का आरोप भी लगा। अरे सेल्फी भी ले लेंगे सेल्फी भी ले लेंगे भाई साहब। सचिन बिरलान, इंडिया टीवी, दिल्ली।